हेलो फ्रेंड्स, मैं गायत्री हाउ टू मेक में आपका स्वागत करती हूं और आज आपके साथ में शेयर कर रही हूं ये चिकन पकोड़ा रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये। चलिए शुरू करते हैं बनाना, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है आप वीडियो को फुल वॉच करिएगा। 200 ग्राम मैंने चिकन के पीसेस लिए हैं, ये इसमें बोन्स नहीं हैं। और यहाँ पर 1 टीस्पून विनेगर लिया है, 1 टीस्पून दही लिया है, 2 टीस्पून मैंने यहाँ पर कॉर्नफ्लोर लिया है और 2 टीस्पून ही बेसन लिया है। 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लेना है, हाफ टीस्पून गरम मसाला पाउडर लिया है, 1 पिंच मैंने ऑरेंज कलर लिया है। ये ऑप्शनली आप चाहो तो लो, नहीं तो इग्नोर कर सकते हैं। यहाँ पर हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर लिया है, हाफ टीस्पून मैंने धनिया पाउडर लिया है, 1.5 टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर लेना है, नमक टेस्ट अकॉर्डिंग लेना है। सबसे पहले हम सभी पीसेस को बाउल में डालेंगे। इसमें विनेगर, दही, बेसन, कॉर्नफ्लोर, सभी मसाले, अदरक लहसुन का पेस्ट, गरम मसाला, ऑरेंज कलर और लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, ये सभी डाल के टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डालना है और अच्छे से मिक्स करना है इन सभी को। यहाँ पर इन सभी को अच्छे से मिक्स करके मैं 1 घंटे के लिए इसे ढककर फ्रिज में रख देती हूँ। यहाँ पर इसे 1 घंटा हो चुका था और मैंने फ्रिज में से निकाल लिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई चढ़ा दी है, उसमें तेल डाल दिया है, ये गर्म हो रहा है, गैस ऑन है। यहाँ पर इस तरह से मैं फॉक की मदद से इन्हें डालूँगी। इस तरह से कांटे से आप डालोगे तो आसानी से डलेंगे ये, या स्पून से भी डाल सकते हो आप इन्हें। इस तरह से मैं सभी पीसेस डाल के इन्हें फ्राई करूँगी। सभी पीसेस को मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई होने देंगे। यहाँ पर ये सभी पीसेस अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब इन्हें मैं निकाल लेती हूँ और ये बहुत ही क्रिस्पी तलने में आए हैं। आप इसे ज़रूर बनाइएगा, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में भी। यहाँ पर ये स्पाइसी क्रिस्पी चिकन पकोड़ा बनके तैयार हो चुका है। और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा। और पहली बार मेरे चैनल पर आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। फिर मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ में। थैंक यू, बाय।